हेलो फ्रेंड्स, बोट नेक का एक बहुत ही सुंदर डिज़ाइन और स्मार्ट डिज़ाइन मैं आप लोगों के लिए लेके आ चुकी हूँ। तो इसका बैक का कटिंग आप लोग देख लीजिए कैसा बना है। और हाथ का जो डिज़ाइन है वो ट्रायंगल शेप में है और हाथ का जो पट्टी है उसमें मैं एक मोती ऐड करी हूँ। और बटरफ्लाई का जो डिज़ाइन होता है उसको मैंने तैयार कर लिया है। तो आप लोगों को कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताइएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब। हेलो फ्रेंड, बोट नेक का बिल्कुल